Good morning, children. Open your English book, page number 15. Sounds of A and A. Get familiar with the sound of A. A के साउंड के साथ हम लोग परिचित होते हैं. Phonic drill. D the sound, D-A-Y, day. G ga sound, A-Y, gay. H her sound, A-Y, hey. L la sound, A-Y, lay. M ma sound, M-A-Y, may. P pa sound, A-Y, pay. S sa sound, A-Y, say. W wa sound, A-Y, way. B-R bray, A-Y, bray. P-R pray, A-Y, pray. Stay, spray. Raju and Amit play. Neha and Ruchit pray. Children, ए के साउंड को आप समझते हुए रीडिंग करेंगे. नेक्स्ट, गेट फेमिलियर विद द साउंड ऑफ ए. फोनिक ड्रिल. बी ब साउंड, ब ए आई एल, हेल. बेल, फेल, हेल. जे ज साउंड, ए आई एल, एल, जेल. एम म साउंड, ए आई एल, मेल. एन न साउंड, ए आई एल, नेल. वेल, पेल, रेल, गेन, रेन, चेन. A dog wags its tail. To ship, sail. Children, A and A के साउंड को आप रीडिंग करते हुए गुड हैंड राइटिंग में आपको कॉपी में नीट एंड क्लीन राइट करना है. A-Y ए साउंड को समझते हुए एंड B-A-I-L बेल वर्ड्स यहाँ पर दिए हुए हैं. आप रीडिंग करते हुए 3 टाइम राइट करेंगे. ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स.